घर घर में चलो भाई, चलो आसो, आओ घर में चलो भाई, फर्स्ट घर में आओ। आजा भाई। क्या भाई, थोड़ी कार है तो कुछ नहीं है, लगाना पड़ेगा ना भाई ऑफरोडिंग के लिए भाई। ये क्या भाई। अरे भाई तो मैं थोड़ी जल्दी था ना, तो कार नहीं ले लिए, तो भाई सब कुछ मैं थोड़ी बहुत मॉडिफाई कर ली, तो थोड़ी टायर चेंज करने के ओके भाई। मैं ऑफ रोडिंग के बाद में तो ऑर्डर भी दिया था मैंने। ओके ओके ओके, आ जाओ आ जाओ। क्या ओके चलेगा। तो हमारे तो थोड़ी, हम भी कुछ मॉडिफाई नहीं किया है, कर लेंगे बाद में। तो क्या करेंगे भाई, तुम एक काम करो, आगे चलो, मैं पीछे पीछे चलता हूँ। ओके चलो। अरे नहीं भाई, तुम